पुराने जंगल में रानू चिड़िया का एक छोटा सा घर था, जिसके पास ही अनार का एक बहुत ही सुंदर पेड़ लगा हुआ था। उस पेड़ पर रस से भरे लाल लाल मीठे अनार लटकते रहते थे। एक दिन गौरी कवि अपने घर में बैठी अपने पेट पर हाथ फेर रही थी। कालू, मुझे तो बहुत जोरों की भूख लग रही है, पेट में चूहे कूद रहे हैं। चलो ना, रानू चिड़िया के अनार के पेड़ के पास चलते हैं और मीठे मीठे अनार खाते हैं। हाँ गौरी, बात तो तुमने बिल्कुल पते की कही है। उसके अनार सच में बहुत लाल और मीठे होते हैं। चलो अभी चलते हैं और उससे मांगते हैं। दोनों कौवे घर से निकलते हैं। रानू चिड़िया अपने अनार के पेड़ के पास ही खड़ी थी। नमस्ते रानू बहन, हम दोनों को बहुत जोरों की भूख लगी है और तुम्हारे इस पेड़ पर कितने सुंदर अनार लगे हैं। क्या हमें एक अनार मिल सकता है? हाँ रानू बहन, बस एक ही अनार दे दो, तुम्हारी बड़ी कृपया होगी। अरे गौरी बहन, तुम दोनों इतनी आस लेकर आए हो, सबसे मीठा और लाल अनार तोड़कर तुम दोनों खा लो। वाह रानू बहन, तुम तो बड़ी दयालु हो, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। गौरी कवि और कालू कौवा मीठा अनार लेकर अपने घर आते हैं और मजे से खाने लगते हैं। अनार बहुत ही मीठा था। अगले दिन गौरी कवि पेड़ की डाल पर बैठी देख रही थी कि मिठू तोता उड़ता हुआ रानू चिड़िया के पास आया। रानू बहन, मैंने सुना है तुम्हारे अनार के पेड़ के अनार बहुत मीठे होते हैं। क्या मुझे भी एक अनार मिल सकता है? मुझे बहुत भूख लगी है। क्यों नहीं मिठू भाई, ये पेड़ तो सभी पक्षियों के लिए है। ये लो, ये मीठा अनार तुम खा लो। ये देखकर गौरी कवि तो जल भुनकर राख हो गई। वो अपने पति के पास चाहती है। कालू, जरा देखो तो सही, रानू चिड़िया तो सारे जंगल के पक्षियों को मुफ्त में अनार बांट रही है। अगर वो ऐसे ही बांटती रही तो पेड़ के सारे अनार खत्म हो जाएंगे और हमारे लिए कुछ नहीं बचेगा। चलो अभी चलकर उस चिड़िया को रोकते हैं, वरना वो सब खाली कर देगी। दोनों तेजी से रानू चिड़िया के पेड़ के पास जाते हैं। वहाँ मिठू तोता अभी अनार खा ही रहा था। अरे ओ मोटी चोंच वाले तोते, चलो भागो यहाँ से। खबरदार जो दोबारा यहाँ अनार लेने आए, ये पेड़ सिर्फ हमारे लिए है। अरे गौरी कवि, तुम इतनी बदतमीजी क्यों कर रही हो? ये पेड़ तो रानू बहन का है। मैंने कहा ना, भागो यहाँ से, वरना मैं तुम्हारी चोंच तोड़ दूंगी। मिठू तोता डर के मारे वहाँ से भाग जाता है। गौरी बहन, ये तुम क्या कर रही हो? तुमने मिठू भाई को क्यों भगा दिया? ये मेरा पेड़ है और मैं अपनी मर्जी से सबको अनार देती हूँ। रानू चिड़िया, सुनो मेरी बात, या तो इस पेड़ के अनार सिर्फ तुम खाओगी या फिर मैं खाऊंगी। तुम किसी दूसरे पक्षी को एक भी अनार नहीं दोगी, वरना अच्छा नहीं होगा। नहीं गौरी, मैं ऐसा लालच कभी नहीं करूँगी। ऊपर वाले ने मुझे ये पेड़ दिया है तो मैं सबकी मदद करूँगी। अच्छा, तो तुम मेरी बात नहीं मानोगी। अब देखना मैं तुम्हारे इस पेड़ के साथ क्या करती हूँ। कौवा और कवि वहाँ से चले जाते हैं। कालू, ये चिड़िया सीधी तरह नहीं मानेगी। आज रात जब पूरा जंगल सो जाएगा, हम जाकर उस अनार के पेड़ को ही काट देंगे। ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। हाँ गौरी, बिल्कुल ठीक कहा। रात को जब अंधेरा होगा हम ये काम कर दे। रात को जब पूरा जंगल सो रहा था, दोनों दुष्ट कौवे खामोशी से आते हैं और कुल्हाड़ी से अनार के पेड़ को काट कर गिरा देते हैं। गोरी गोरी, अब देखना वो चिड़िया कैसे रोएगी। हमने चिड़िया को बर्बाद कर दिया। सुबह जब सूरज निकला तो रानू चिड़िया बाहर आती है। अपने पेड़ को कटा हुआ और सूखा देखकर वो फूट फूट कर रोने लगती है। मेरा पेड़ किसने काट दिया? मेरा इतना सुंदर अनार का पेड़ किसने काट दिया? अब मैं भूखे पक्षियों को क्या खिलाऊंगी? हाय मेरी किस्मत। रानू चिड़िया की नन्ही बेटी गुड़िया बाहर आई और अपनी माँ को रोता देखकर बोली, मम्मा, आप रो क्यों रही हैं? क्या हुआ हमारे पेड़ को? गुड़िया बेटी, किसी पापी ने हमारा पेड़ काट दिया। अब हमारे पास कुछ नहीं बचा। मम्मा, आप मत रोए, चले हम घने जंगल में चलती हैं। शायद वहाँ हमें कोई नया पेड़ या फल मिल जाए। रानू चिड़िया अपनी बेटी गुड़िया को लेकर घने जंगल की तरफ उड़ जाती है। घने जंगल में उन्हें जमीन पर एक बहुत ही चमकता हुआ बीज दिखाई देता है। मम्मा, जरा देखें, ये बीज कितना चमक रहा है। बिल्कुल सोने की तरह चमक है इस बीज में। हाँ बेटी, ये तो कोई आम बीज नहीं लगता, कितना अनोखा है।
रानो चिड़िया, डरो मत। मैं एक जादुई अनार का बीज हूँ। मैं तुम्हारी सच्चाई से बहुत प्रसन्न हूँ। मुझे ले जाओ और अपने घर के पास बो देना। तुम्हारी सारी समस्या दूर कर दूंगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अभी आपको ले जाकर अपने घर के पास बो देती हूँ। रानू चिड़िया और गुड़िया उस बीज को लेकर अपने घर चली जाती हैं और अपने घर के पास उसे जमीन में बोकर पानी दे देती हैं। देखते ही देखते वो बीज एक बहुत बड़े अनार के पेड़ में बदल जाता है और उस पर लाल लाल मीठे अनार लटकने लगते हैं। जब गौरी कवि ने ये देखा तो वो हैरत से चीख उठी और फौरन अपने पति के पास जाती है। कालू, ये क्या हो गया? उस चिड़िया का अनार का पेड़ तो फिर से उग गया और पहले से भी बड़ा हो गया। अब हम क्या करें? गोरी, तुमसे तो एक काम भी ठीक से नहीं होता। अब तुम देखो, मैं अपने दोस्त भूरे कौवे के पास जाता हूँ। वही कोई हल निकालेगा। फिर कालू कौवा अपने दोस्त भूरे कौवे के पास जाता है। भूरे भाई, मेरी एक समस्या है। उस रानो चिड़िया के अनार के पेड़ को हर हाल में सुखाना है। कोई रास्ता बताओ। कालू भाई, चिंता मत करो। मेरे पास एक जहर की बोतल है। ये जहर उसके पेड़ की जड़ों में डाल दो। पेड़ हमेशा के लिए सूख जाएगा। कालू कौवा भूरे कौवे से वो जहर की बोतल ले आता है और रात के अंधेरे में पेड़ की जड़ों में जहर डालकर अपने घर चला जाता है। गोरी, काम हो गया। अब सुबह देखना, वो पेड़ बिल्कुल सूख जाएगा। वाह कालू जी, तुम तो बड़े होशियार निकले। लेकिन अगली सुबह जादुई असर से उस पेड़ पर अनार के फलों की जगह चमकते हुए सोने के अनार लगे हुए थे। ये कैसा चमत्कार है? मेरे अनार के पेड़ पर तो सोने के अनार लगे। अब तो मैं सब गरीब पक्षियों की मदद कर सकूंगी। उधर गौरी कवि ने जब ये देखा तो उसने कालू कौवे का सर पकड़ लिया। कालू, तुमने तो उल्टा काम खराब कर दिया। ये क्या हो गया? अब तो उस चिड़िया के पास सोने के अनार आ गए। तुमने जहर डाला था या कोई जादुई दवा? मुझे क्या पता गोरी, मैंने तो जहर ही डाला था। पता नहीं ये अनार सोने के कैसे बन गए। गौरी कवि गुस्से में अपनी सहेली पिंकी कवि के पास जाती है। पिंकी सहेली, उस रानो चिड़िया के पास तो सोने के अनार उग गए हैं। कोई ऐसा उपाय बताओ कि वो पेड़ ही खत्म हो जाए। गौरी, हम जंगल के पास रहने वाले इंसान लकड़हारे के पास जाती हैं। लालची इंसान उस सोने के अनार के पेड़ को काट कर ले जाएगा। गौरी कवि पिंकी के साथ फौरन इंसान लकड़हारे के पास चली जाती है। इंसान भाई, जंगल में रानू चिड़िया के पास एक बहुत मजबूत पेड़ है। अगर तुम उसे काट लो तो उसकी लकड़ी से तुम्हारी नाव बहुत शानदार बनेगी। सच कह रही हो कौवे। ठीक है, मैं कल ही अपनी बैलगाड़ी लेकर आऊंगा और उस पेड़ को काट लूंगा। अगले दिन इंसान अपनी बैलगाड़ी और कुल्हाड़ी लेकर आता है और जैसे ही वो पेड़ पर कुल्हाड़ी चलाने लगता है, रानू चिड़िया उड़ती हुई वहां आ जाती है। इंसान भाई रुको, ऐसा मत करो। लालच में आकर इस पेड़ को मत काटो। अगर तुम इसे काटोगे तो ये सूख जाएगा और किसी काम का नहीं रहेगा। मैं तो लकड़ी लेने आया था और मुझे मिल गया सोने के अनार वाला पेड़। मैं ये काट कर अपने घर ले जाऊंगा। इंसान चाचा, ये पेड़ मत काटें। ये एक जादुई पेड़ है। अगर काटोगे तो हो सकता है तुम्हें एक भी सोने का अनार ना मिले। आप इस पेड़ का सोने का अनार तोड़ कर ले जाओ और अपना परिवार खुशी से पालना। इस पेड़ को मत काटो। रानू चिड़िया ने पेड़ से एक सोने का अनार तोड़कर इंसान को दे दिया। वाह चिड़िया, तुमने ठीक कहा। मुझे इतना बड़ा सोने का अनार मिल गया। अब मुझे पेड़ काटने की कोई जरूरत नहीं। मैं वापस जा रहा हूँ। इंसान खुशी खुशी अपनी बैलगाड़ी लेकर वापस चला जाता है। गौरी कवि और कालू कौवा दूर से ये देखकर जान जाते हैं कि अब उनकी कोई भी चाल काम करने वाली नहीं और वो चलते हुए वहां से उड़ जाते हैं। रानू चिड़िया अपने सोने के अनार बेचकर गरीब पक्षियों की मदद करने लगी और अपनी बेटी गुड़िया के साथ खुशी खुशी अपना जीवन बिताने लगी। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आपका धन्यवाद। रानो चिड़िया की ऐसी कहानियाँ सुनने के लिए YouTube सर्च बार में रानो चिड़िया की कहानी लिखें या फिर ये बटन दबाकर बोलकर कहें रानो चिड़िया की कहानी।
मैं कौवा काले रंग का, मैं कौवा काय काय करता जाऊं, भोजन चोरी करता जाऊं, मोटा ताजा मैं कौवा काले रंग का, मैं कौवा ला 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 ला। अरे अरे, ये मोटी बुलबुल आज मकई का भुट्टा कहाँ से उठा लाई है? ये भुट्टा तो कालू कौवा ही खाएगा। कौवा ऐसे सोचकर बुलबुल के पास जाता है। बुलबुल बुलबुल जल्दी से जाओ और रानो चिड़िया से मिठाई ले आओ। रानो चिड़िया के बेटे ने स्कूल में पहली पोजीशन ली है। इस खुशी में चिड़िया मिठाई बांट रही है। क्या तुमने भी ली है मिठाई चिड़िया से? हाँ, मैंने तो 2 बार ली है। जाओ तुम भी ले आओ। मैं अभी जाती हूँ। बुलबुल अपने घोंसले से निकलती है। जल्दी जाना, ऐसा ना हो कि मिठाई खत्म हो जाए। जैसे ही बुलबुल जाती है, कालू कौवा बुलबुल का मकई का भुट्टा उठाकर भाग जाता है और पहाड़ों पर जाकर बैठ जाता है। ये नरम नरम मकई का भुट्टा तो बहुत ज्यादा स्वादिष्ट है। वाह वाह, मजा ही आ गया। बुलबुल रानो चिड़िया के दरवाजे पर दस्तक देती है, लेकिन घर से कोई भी बाहर नहीं आता। बुलबुल 2-3 बार दस्तक देती है। पीछे से रानो चिड़िया अपनी चोंच में अपना दाना लिए आ जाती है। बुलबुल बहन, आप यहाँ, क्या बात है? मैं तो कब से दरवाजे पर दस्तक दे रही हूँ। मिठाई अभी है या खत्म हो गई? मिठाई? कौन सी मिठाई? कुकू की पहली पोजीशन लेने की खुशी में जो मिठाई आपने बांटी, वो क्या खत्म हो गई है? नहीं, अभी तो कुकू के एग्जाम्स अगले महीने हैं। हाँ, अगर मेरा बेटा फर्स्ट आया तो मैं सबको मिठाई खिलाऊंगी। इसका मतलब कौवे ने मुझसे झूठ बोला। अब जल्दी घर जाओ, वो सबसे झूठ बोलकर भोजन चोरी करता है। भुट्टा, मेरा मकई का भुट्टा। बुलबुल रोती हुई वहाँ से उड़ती है। कमबख्त कौवा चोर मेरा मकई का भुट्टा चुरा कर ले गया। मैं बहुत मेहनत से किसान के खेत से लाई थी। बेशरम कौवा। कौवा मजे मजे से मकई खाता है और अपने घर जाकर सो जाता है। बुलबुल भी कौवे से बदला लेने का सोचती है। दूसरे दिन बुलबुल अपने पेड़ के पास चूल्हे में आग जलाती है और पानी की हंडिया चूल्हे पर चढ़ाती है। हर रोज की तरह कौवा उस दिशा से गुजरता है। वाह वाह, बुलबुल तो कोई स्वादिष्ट चीज बना रही है। चलो आज फिर बुलबुल को उल्लू बनाकर इसका खाना चुराता हूँ। कालू कौवा बुलबुल के पास जाता है। बुलबुल बुलबुल, मैंने कल तुमसे मजाक किया, क्या तुम मुझसे नाराज हो? नहीं तो कौवे, मैं तो बहुत खुश हूँ कि तुमने मुझसे मजाक किया। इसी खुशी में मैं आज मीठी खीर बनाकर बांट रही हूँ। मीठी खीर का सुनकर कौवे के मुंह में पानी आ जाता है। तो आज मोटी बुलबुल से मीठी खीर लेकर खाता हूँ। कौवे, मैंने मीठी खीर तो बना ली, लेकिन मेरे पास प्लेट नहीं है। अगर मेरे पास प्लेट होती तो मैं तुम्हें भी दे देती। प्लेट तो मैं किसी के घर से ले आता हूँ। तो फिर ठीक है, जल्दी से जाओ और कोई बड़ी सी प्लेट ले आओ और मुझसे अपने हिस्से की मीठी खीर ले जाओ। कौवा जल्दी से वहाँ से उड़ता है और पड़ोस में तोते के घर जाता है। तोते तोते, यार तोते, मुझे एक बड़ा सा थाल तो दो, मैंने बुलबुल से खीर लेने जाना है। हाँ रुको, मैं अभी ला कर देता हूँ। तोता घर जाता है और कौवे को एक बड़ा सा थाल ला देता है। ठीक है, अगर थाल छोटा है तो मैं दूसरा ला देता हूँ। नहीं नहीं, ये ठीक है। कौवा थाल लेकर बुलबुल के घर की तरफ जाता है। हंडिया के पास कोई भी नहीं था, आग जल रही थी। कालू कौवा हंडिया के पास जाकर बैठ जाता है। ये मोटी बुलबुल कहाँ चली गई? मैं बुलबुल के आने से पहले पहले थोड़ी खीर खा लेता हूँ। कौवा अपनी टांगे ऊंची करके हंडिया में झांक कर देखता है। बुलबुल पेड़ के पीछे छुपी हुई थी। बुलबुल जलती हुई लकड़ी उठाकर कौवे की पूंछ पर मारती है। मेरी खीर चुरा रहे हो? कहाँ है मेरा मकई का भुट्टा? आग आग! कौवा भागता है और कौवे की पूंछ को आग लग जाती है। कालू कौवा भागता हुआ रानो चिड़िया के पास जाता है। चिड़िया चिड़िया, जल्दी से मेरी पूंछ पर पानी डाल दो, मेरी पूंछ जल जाएगी। कौवे भैया, मेरे मटके में तो पानी नहीं है, आप तोते के पास जाओ। कालू कौवा भागता है और तोते के पास जाता है। तोते तोते, जल्दी से मेरी पूंछ की आग बुझा दो, वरना मेरी पूंछ जल जाएगी। कौवे, तूने कल मेरा अमरूद क्यों छीना था? नहीं बुझाऊंगा, जल्दी है तो जल जाए। फिर कालू कौवा भागता हुआ जाता है और जाकर नदी में छलांग लगा देता है। कौवे की पूंछ की आग तो बुझ जाती है।
लेकिन किनारे पर बुलबुल लाठी लिए खड़ी थी। तू बाहर आ से ही एक बार, तुझे तो मैं सीधा करूंगी। कौवा कान पकड़कर बुलबुल से माफी मांगता है। बुलबुल मुझे माफ कर दो, बस एक बार मुझे माफ कर दो। मैं फिर कभी तुम्हारा भोजन नहीं चोरी करूंगा। वादा? पक्का वादा। फिर बुलबुल वहां से चली जाती है और कौवा नदी से बाहर निकलता है। कौवे की पूंछ से धुआं अभी तक निकल रहा था। बुलबुल ने कौवे को अच्छा सबक दिया था, जो कौवा हमेशा याद रखेगा। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद।